नमस्कार, जय हिंद। अगर आप सर्दी और खांसी जुकाम से बहुत ज़्यादा परेशान हैं और आप नहीं चाहते हैं कि आपका कभी सर्दी और खांसी जुकाम हो, उसके लिए होम्योपैथी की बहुत ही सुंदर दवा जो आपको सर्दी और खांसी से हमेशा के लिए आज़ाद कर देगी। जिसको सर्दी और खांसी जुकाम हो जाता है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, वो नहीं चाहता है कि उसको दो लोगों में बेइज्जती हो, वो हमेशा उसकी नाक बहने लगती है। उसके लिए होम्योपैथिक में दवा है जिसका नाम है एलियम सीपा 200 में। इसको आपको लेना है 3-3 ड्रॉप, तीनों टाइम लेना है। आप देखें कुछ ही समय में आपके सर्दी और खांसी जुकाम हमेशा के लिए ठीक हो जाएंगे। अगर आपका लक्षण है कि आपके आँख से भी पानी आ रहा है, नाक से भी पानी आ रहा है और सर दर्द है, तो इस दवा को लेंगे और आप एक बार डॉक्टर से सलाह जरूर लेंगे।